एक छोटे से गांव में, जहां चारों तरफ हरियाली और शांति बसी थी, रहते थे राधा और श्याम। राधा एक साधारण सी लड़की थी, जिसके बड़े बड़े सपने उसकी आंखों में चमकते थे। चेहरा ऐसा था कि मानो चांद ने अपनी रोशनी उसमें उतार दी हो। श्याम एक मेहनती किसान का बेटा था, जो अपनी मेहनत और सादगी के लिए जाना जाता था। दोनों की मुलाकात गांव के मेले में हुई थी। राधा अपने दोस्तों के साथ झूले पर हंस रही थी और श्याम उसे दूर से देखता रहा। उसकी हंसी में एक जादू था जो श्याम के दिल को छू गया। पहली नज़र का प्यार कुछ ऐसा होता है जो शब्दों में बयां नहीं हो सकता। श्याम ने हिम्मत जुटाई और राधा के पास गया। उसने कहा, तुम्हारी हंसी में कोई जादू है, क्या मैं तुमसे दोस्ती कर सकता हूँ? राधा ने शर्माते हुए हाँ में सिर हिलाया और बस यहीं से उनकी कहानी शुरू हुई। दिन बीतते गए और दोनों की दोस्ती प्यार में बदल गई। गांव के खेतों में, नदी के किनारे और पुराने बरगद के पेड़ के नीचे वे घंटों बातें करते। राधा को श्याम की सादगी पसंद थी और श्याम को राधा की मासूमियत। दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे से लगते थे। श्याम ने एक दिन राधा से कहा, राधा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तुम मेरे जीवन का हिस्सा बन जाओ। राधा ने मुस्कुराते हुए कहा, श्याम, मेरे दिल में भी यही ख्वाहिश है। लेकिन प्यार की राह कभी आसान नहीं होती। राधा के पिता एक सख्त इंसान थे जो गांव के रीति रिवाजों को मानते थे। उन्हें श्याम का गरीब परिवार पसंद नहीं था। जब राधा ने अपनी पसंद की बात की तो पिता ने साफ मना कर दिया। उन्होंने कहा, तू एक गरीब लड़के से शादी नहीं कर सकती। मैंने तेरे लिए शहर के एक अमीर लड़के को चुना है। राधा रो पड़ी, लेकिन उसके आंसुओं का कोई असर नहीं हुआ। श्याम को जब यह बात पता चली तो उसका दिल टूट गया। उसने राधा से मिलने की कोशिश की, लेकिन राधा के घर वालों ने उसे रोक दिया। एक रात राधा ने चुपके से श्याम को एक चिट्ठी भेजी। उसमें लिखा था, श्याम, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन हालात हमारे खिलाफ हैं। मैं मजबूर हूँ, मुझे माफ़ करना। श्याम ने चिट्ठी पढ़ी और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसने फैसला किया कि वह राधा की खुशी के लिए खुद को उससे दूर कर लेगा। राधा की शादी शहर के एक अमीर लड़के रवि से हो गई। रवि एक अच्छा इंसान था, लेकिन राधा का दिल श्याम के पास ही रह गया। वह हर दिन श्याम को याद करती, पर चुप रहती। उधर श्याम ने गांव छोड़ दिया और शहर में मजदूरी करने चला गया। वह राधा को भूलने की कोशिश करता, लेकिन उसकी यादें उसे हर पल सताती थीं। समय बीतता गया। राधा की जिंदगी में सब कुछ था, पैसा, शोहरत, एक प्यारा बेटा, लेकिन उसका मन शांत नहीं था। एक दिन रवि को कारोबार के सिलसिले में गांव जाना पड़ा। राधा भी उसके साथ गई। गांव की गलियों में घूमते हुए उसकी नज़र उस बरगद के पेड़ पर पड़ी जहां वह और श्याम मिला करते थे। उसकी आंखें नम हो गईं। उसने रवि से कहा, मुझे थोड़ा अकेले घूमने दो। रवि ने हाँ कह दी। राधा उस पेड़ के नीचे खड़ी थी जब उसे दूर से एक परिचित चेहरा दिखा। वह श्याम था। श्याम भी गांव लौटा था, अपने बीमार पिता की देखभाल के लिए। दोनों एक दूसरे को देखकर ठिठक गए। श्याम की आंखों में वही पुराना प्यार था और राधा की आंखों में एक अनकही पीड़ा। श्याम धीरे धीरे पास आया और बोला, राधा, तुम यहाँ? राधा ने जवाब दिया, हाँ श्याम, लेकिन अब सब बदल गया है। दोनों चुपचाप बैठ गए। श्याम ने कहा, मैंने तुम्हें कभी नहीं भुलाया राधा, लेकिन मैं तुम्हारी खुशी के लिए दूर चला गया। राधा की आंखों से आंसू छलक पड़े। उसने कहा, मैं भी तुम्हें नहीं भूल पाई श्याम, लेकिन अब मेरी जिंदगी किसी और की अमानत है। दोनों ने एक दूसरे को देखा और उस चुप्पी में सारी बातें कह दी गईं। राधा ने श्याम से कहा, तुम अपनी जिंदगी में आगे बढ़ो श्याम, कोई ऐसी लड़की ढूंढो जो तुम्हें वो प्यार दे सके जो मैं नहीं दे पाई। श्याम ने मुस्कुराते हुए कहा, राधा, मेरे दिल में सिर्फ तुम हो, कोई और वहाँ जगह नहीं ले सकता। यह कहकर वह चला गया। राधा अपने घर लौट आई, लेकिन उसका मन गांव में ही रह गया। सालों बाद जब रवि की मृत्यु हो गई, राधा फिर गांव लौटी। वह उस बरगद के पेड़ के पास गई जहां उसे एक बूढ़ा आदमी बैठा दिखा। वह श्याम था। उम्र ने उसके चेहरे पर झुर्रियाँ डाल दी थीं, लेकिन उसकी आंखों में वही प्यार था। राधा उसके पास बैठ गई और बोली, श्याम, अब कोई बंधन नहीं है, क्या अब भी मुझसे प्यार करते हो? श्याम ने उसका हाथ थामा और कहा, राधा, मैंने तुमसे हमेशा प्यार किया और हमेशा करूँगा।
दोनों की आंखों में आंसू थे, लेकिन चेहरों पर सुकून की मुस्कान। उस दिन से राधा और श्याम ने अपनी बाकी जिंदगी साथ बिताई। उनका प्यार अधूरा नहीं रहा। यह एक ऐसी कहानी थी जो समय और हालात से लड़कर आखिरकार मुकम्मल हुई। गांव के लोग आज भी उनकी बात करते हैं और कहते हैं कि सच्चा प्यार कभी हार नहीं मानता।